हेलो गाइस। जैसा कि हमारे जीवन में समस्या हर दिन नई खड़ी है। आज के स्टूडेंट हर लोग किसी न किसी हल्की सी प्रॉब्लम में क्या कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन में चल जा रहे हैं। और वो स्टडी और जॉब आपका पार्ट का लाइफ है, आपका मेन जीवन क्या है उसे आपने कभी जाना? जीवन का महत्व उसे जिस दिन तुम जान गए ना तुम्हारा जीवन का क्या कर्तव्य है, उस दिन तुम बहुत चीज़ सीख जाओगे। कोई इतना ज़्यादा सोचता है ना, जबकि वैसा होता है नहीं। एवरीवन गाइस, जीवन में समस्या तो हर दिन नई खड़ी है, वो आएगा ही। आज आपके पास सुख है ना तो कल दुख भी होगा। एक चीज़ हमेशा माइंड में आप याद रखो कि यदि आप अपने लाइफ में आज के समय सक्सेस हो ना तो एक दिन आप असफल हो गए, यानी कि आज सफल होना तो एक दिन आप असफल हो गए। आज तुम जीते हो ना तो कल तुम हारोगे। तो क्यों ना हम कल हार के लिए तैयार रहें, क्योंकि हार का जिस दिन में मान के तुम मैच खेल रहे हो और तुम हार गए। तुम मैच खेल रहे थे, तुम्हें मैच खेलने से इतना ये सब नहीं सोचना था कि हमारे साथ क्या मैच में जीतूंगा कि हारूंगा, लेकिन तुम टेंशन में थे कि यार मुझे मैच था, कहीं मैं हार गया तो। और इस चीज़ को रखो माइंड में कि चलो हार भी जाएंगे तो कोई बात नहीं। तो इसीलिए कभी भी कोई इंसान मैच होता है ना तो एक जीत एक हार का, तो आप कभी भी सोचो ना कि हार भी होगी तो कोई बात नहीं है। बस इस चीज़ को माइंड में रख लो और आगे बढ़ो, तो वैसा आपको माइंड में बहुत तरह के क्वेश्चन नहीं आएंगे। क्योंकि जिस दिन आपको फिर दुख होगा तो दुख आप इग्नोर कर लोगे। तो बस गाइज उसी चीज़ को समझने की ज़रूरत है। और जो इंसान समझा उसी ने आज बहुत कुछ सीखा, इतिहास रचा, अपने आगे बढ़ा। और गाइज मैं आपको एक एग्जांपल दूँ जो कि मैंने खुद इस चीज़ को रियलाइज़ किया है, फील किया अपने जीवन में। तो ठीक है, पता है गाइज, जैसे कि मैं एक बार फील्ड में रनिंग कर रहा था। ठीक है, फील्ड में रनिंग किया ना, तो मैं कर रहा था रनिंग, तो बीच में क्या था, एक पत्थर था और वो समय था शाम का। ठीक है, तो मैंने पत्थर को देखा नहीं और मुझे रनिंग करते समय मुझे बहुत जोर से चोट लगी। तो मैंने किसी को दोष नहीं दिया। किसी ने पत्थर रखा हो, कोई गुस्सा आता है ना, को किस बच्चा ने यहाँ पे रख दिया है, किसी ने रख दिया, उस पर गुस्सा तुम उतारोगे। पर मैंने गाइज उसको इग्नोर किया। और पता है गलती को किस तरह से मैंने लिया, अब मैं बता रहा हूँ। मुझे जब चोट लगी ना तो मैंने उस चीज़ को सोचा कि किसी ने रखा हो या ना रखा हो, हमको इससे मतलब है नहीं। गलती किसका था? मेरा था, क्योंकि मैंने उस चीज़ को देखकर चला नहीं। ठीक है, और एक चीज़ हमेशा बता रहा हूँ, एक बात कि इससे मुझे सीख क्या मिलती है। और मैं अगले दिन फिर दौड़ने गया। ठीक है, दौड़ने गया तो ना, तो मैं अगली बार अलर्ट रहा कि कहीं कुछ फिर वैसा पत्थर ना हो। और एक चीज़ हमेशा याद गाइस माइंड में रखो कि जो होता है अच्छा होता है। आपके साथ बुरा भी हुआ है ना तो उसमें भी भगवान का हाथ है, और आपके साथ अच्छा भी हुआ है ना तो उसमें भी भगवान का हाथ है। इसलिए ना ज़्यादा जब खुशी का समय तो ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए, या आपके समय जब ज़्यादा दुख हो तो दुख नहीं होना। दोनों समय में एक साथ हमेशा एक समान रहो। एग्जाम्पल में आप देखो, भगवान श्री राम को देख रहे हो ना स्क्रीन के सामने, उनसे ज़्यादा दुख पाया क्या किसी ने इस दुनिया पे, इस धरती पे? इन्होंने यार ये बताओ, ये इतना बड़े महाराज थे, राजा थे, तो इनको जिस तरह इनको यहाँ से निष्कासित यानी कर दिया गया था 14 साल के वनवास के लिए, क्यों नहीं ऐसा ही भी कर सकते थे ना कि नहीं मैं राजा हूँ, मेरा ही वचन चलेगा। जबकि इसको सब लोग कह रहे थे, पिताजी, माताजी, भाई, कितना पैर पड़े, लेकिन ये धर्म की ओर चले और अपना जो कर्तव्य था उसका प्रण निभाए। पर आज के लोग इंसान केवल झूठ, यहाँ वहाँ की बातें, बहुत तरह के, जिसके कारण बहुत तरह का कुछ लोग कर नहीं पा रहे हैं। पर इस चीज़ को जानो कि हमारे लाइफ में हल्की हल्की से बातों पर किसी का कोई बोल दिया, यहाँ बहुत बड़ा उस चीज़ को ले लेते हैं, जबकि उससे ज़्यादा लोग के पास कष्ट है। आज आपके पास खाना मिल रहा है, बहुत लोग ऐसे हैं ना जैसे कि आज का खाना मिल गया ना तो कल के खाने के लिए सोचते हैं। आपके पास खाना आया, आप अच्छे से हो, ऐसे हो, आप स्क्रीन पर देख रहे हो क्या लिखा है राम जी ने, पढ़ो और इसको अपने माइंड में लिखा है ना, ज़िंदगी में जिस इंसान का हृदय जितना अच्छा होता है उतना ही उस इंसान का भाग उतना ही ख़राब होता है। सही कहा गया। आप देखो, आप अच्छे होना तो आपके साथ हमेशा बुरा होगा। ठीक है, क्योंकि वो भगवान देखना चाहते हैं उस इंसान के अंदर कि कितना कैपेसिटी है। आप जितने अच्छे अड़े रहोगे तो एक बैग आपको फिर उससे हटा दिया जाएगा। भगवान राम के ऐसा कोई था? न आज है न होगा।
उनकी जो कृति है ना हमेशा बनी रहेगी। यदि इंसान बस राम के बनाए हुए उनके कर्तव्य पर चले ना तो बहुत ही कच कहलाएगा। इनको अपना एक छोटा सा जीव जंतु था, कितना भी बड़ा, छोटे से बड़ों को इज्जत करते थे। किसी को कभी किसी से गुस्सा नहीं किया, हमेशा प्रेम भाव से रहा। अपने पिता के आज्ञा करने के लिए अपना बलिदान कर दिया। अपनी पत्नी को अपना प्रजा के लिए बलिदान कर दिए। आज के समय में ये राजा थे, कह सकते थे ना कि मेरी पत्नी है मैं कुछ भी करूं, पर ऐसा नहीं किया। जबकि कितने लोग, सोच लो आज समय में। तो गाइस यही मैं बोलना चाहूँगा कि आप लोग किसी भी तरह कोई प्रॉब्लम हो तो उसको बहुत ही बड़ी सोच ना हो। हर किसी इंसान के साथ बहुत बहुत तरह की घटना घटी है, ठीक है ना। आप नहीं केवल वो अकेले, कितने लोग। अब यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हो लिखा है, कभी भी किसी दूसरे की बोली हुई बात सुनकर किसी को गलत ना समझे। समझदार वही होता है जो कि बात की तह तक जाकर सच्चाई का पता लगाता है। यानी कि इसके कहने का, विवेकानंद महाराज जी का कहने का मूल्य ये बात है कि आपको किसी ने कुछ कहा और आप बहुत ही जल्दी उस बात को मान लेते हो। नहीं, कभी ऐसा मत करना जब तक कि खुद से उस बात को पता नहीं करे। और गाइस बोल भी देगा ना तो आप ये सोचो ना कि बोला है, पर हम ऐसा कैसे बिलीव कर सकते हैं। आपको बहुत ही तरह के दुश्मन होंगे, कोई कोई बातों पे होता है, तो उसको क्या करना है, आपको इग्नोर करना है। अब इसी के थ्रू मैं एक आपको कहानी सुनाता हूँ, ठीक है। 5 मेंढक थे, ठीक है। तो उसमें एक क्या था, मेंढक थे तो दीवार पर सब लोग चढ़ रहे थे और कोई फिसल जा रहा था। बहुत लोग प्रयास किए, फिसल गया, पर एक था ना, उसने भी सोचा कि चलो हम भी प्रयास करते हैं। तो उसने प्रयास करने का ट्राई किया तो वो भी गिरा, फिर गया, फिर उतरा, फिर गया, मतलब करते रहा और काफ़ी ऊंचा तक अब धीरे धीरे वो पहुँच गया था। तब बहुत लोग बंदर, मतलब सॉरी जो मेंढक थे ना, उसको बोल रहे थे कि हेलो कहाँ जाएगा, उतना तो गिर उड़ जाएगा तो बहुत तुमको प्रॉब्लम हो जाएगी, अब उतर जाओ उतर जाओ। पूरा एकदम नीचे से हाथ मतलब कि हिला रहा है, प्लीज़ प्लीज़। तो उसको लग रहा है ना अंदर से कि देख रहा है कि सब लोग हाथ उड़ा रहे हैं, बहुत खुश हैं क्या। तो वो अपना और जुनून के साथ और ऊपर उड़ने लगा और मतलब कि चढ़ते रहा और अपना मंजिल तक पहुंच गया। और जब उतना ऊंचा हाई तक पहुंचा और फिर लोग उससे बाद में पूछे कि यह तुमने कैसे किया, तो गाइज बाद में पता चला है ना कि वो क्या था, बहरा था। तो बहरा था जिस कारण वो आगे बढ़ा, नहीं तो उसे बहुत लोग क्या कर रहे थे, डीमोटिवेट, यानी कि उसको अनमोटिवेशनल में डाल रहे थे कि तुमसे नहीं हो पाएगा, इस तरह का लोग बोल रहे थे। और उसने उसको क्या पॉजिटिव वे में ले लिया, क्योंकि वो व्यक्ति जो भी था मेंढक, तो क्या था, वो तो बहरा था और उसने इस चीज़ को आपको अच्छा ही समझ कर और आगे बढ़ते रहा। तो वही बात है कि आपको बहुत ही लोग मिलेंगे, बहुत तरह के बात कहेंगे, आप बस क्या हो जाओ, बहरे हो जाओ और किसी का नहीं सुने। एग्जाम्पल में मान के चलो, आप बहुत अभी अच्छे से बैठे हो, ठीक है ना, और कोई आकर कान में ऐसा क्या बोल दिया ना, आप उसको मान लिए ना, तो आपका ज़िंदगी बर्बाद हो सकता है। इसलिए कभी भी छोटी मोटी बातों को सोच के इसको इग्नोर करना सीखो, तब आगे बढ़ोगे। आज के टाइम में लोग एक दूसरे को इतना जल्दी गुस्सा आता है ना कि बहुत कुछ कर जाते हैं। भगवान बुद्ध का एक से एक अच्छी अच्छी स्टोरी है, उसको पढ़ो। विवेकानंद के है लाइफ के बारे में पढ़ो। किसी इंसान के डेवलप के बारे में पढ़ो, कितना लोग गरीबी से कहाँ तक गया उसके बारे में पढ़ो, तब आपको जीवन की सच्चाई पता चलेगी। और जिस दिन इस चीज़ को जान गए ना, तुम हमेशा के लिए हैप्पी रहोगे लाइफ में। तो चलिए कुछ स्क्रीन पर सामने है, उसको हम लोग पढ़ने का ट्राई करते हैं। और एक स्टोरी है बहुत ही अच्छी बुद्ध भगवान का, मैं उसे भी आप लोग को सुनाता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है, कड़वी गोलियाँ चबाई नहीं निकलती, यानी कि जिस तरह से आप कड़वी गोलियाँ रहते हैं ना, उसको क्या करते हो, चबाते हो नहीं ना, उसको हम लोग निगल जाते हैं। उसी प्रकार जीवन में अपमान, असफलता, धोखेबाज, बहुत तरह की आपकी गंदी गंदी बातें, गंदी गंदी सोच एक से एक लोग बोलेंगे, पर आप उसको क्या करना है, अपने अंदर उसको दम घूट लेना है। मतलब समझो कि दवाई कड़वी की तरह उसको डाल लेना है। जिस प्रकार आप कड़वी दवा को खाते हो तो आपका शरीर अच्छा हो जाता है, उसी प्रकार उन्हें चबाते रहोगे ना, यानी याद करोगे तो जीवन की कड़वा ही होगा, जीवन की कड़वा ही रहेगा। इसलिए उससे अच्छा है कि याद ना करो, चबाओ नहीं, उसको क्या करो, आप निकल जाओ, और जिससे कि आपका जीवन बहुत ही सुंदर हो जाएगा। और गाइज तो चलिए अब हम लोग स्टोरी की ओर चलते हैं और इसी तरह वीडियो में लगे रहें और आपको बहुत ही अच्छी अच्छी आपको ज्ञान मिलेगी। और गाइज आपको इस वीडियो को कोई फीडबैक, यानी कहाँ पे आपको किस बात को अच्छी लगे, उसे मुझे आप शेयर करें। जिसे कमेंट में करोगे ना, तब मुझे आपको रियलाइज़ होगा, देन आफ्टर मैं और भी बेटर
रिलेटेड बनाऊंगा। और गाइज मेरा स्टडी चैनल है, मैं इस पे मोटिवेशन भी डालता हूँ और स्टडी भी डालता हूँ। ठीक है गाइज, तो चलिए गाइज, एक बहुत ही सुंदर स्टोरी भगवान बुद्ध का, जिससे कि आपके अंदर एक अच्छा विचार हो, एक अच्छी सोच हो, उसी को मैं लेकर आया हूँ। तो गाइज, आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना एंड कमेंट। अच्छे से स्टार्ट करते हैं। गाइज लिखा है, स्वयं पर विजय पाओ तो जीत हमेशा तुम्हारी होगी। यानी कि आप जिस दिन अपने आप में हमेशा पॉजिटिव सोचो कि यह मुझसे होगा ही होगा, तो आप समझो कि आप विजयी हो गए। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था गाइज? 563 में हुआ था। इनका मृत्यु कब हुआ था? 483 ईसा पूर्व में। बुद्ध की शिक्षाओं पर बौद्ध धर्म का प्रचलन हुआ। उनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था 563 ईसा पूर्व में। इक्ष्वाकु वंशनीय क्षत्रिय शाक्य कुल के राजा सुधोधन के घर में हुआ था। ठीक है, इनका क्वेश्चन भी आता है आपके एग्जाम में, तो इसको भी ध्यान रखना है। ध्यान से ज्ञान पैदा होता है और ध्यान के बिना ज्ञान खोता है। यानी कि आप जिस तरह बुद्ध भगवान आंख बंद करके अपने किसी एक अच्छे पॉजिटिव के को हमेशा ध्यान रखते हैं, ध्यान लगाते हैं, उसी आप तरह उसे जिसे बोलते हैं आप लोग मेडिटेशन। किसी भगवान का फेस आंख बंद करके हमेशा ही 15 मिनट 20 मिनट आंख लगा के ध्यान से बंद करके देखो, आपके अंदर एक अंदर से अलग ही ऊर्जा का फील होगा। तो वही कहा गया है, ध्यान से आपको क्या मिलता है? ज्ञान। यानी कि मेडिटेशन ज्ञान पैदा होगा और ध्यान के बिना क्या? ज्ञान खो जाता है। ठीक है, एक पल एक दिन को बदल सकता है, एक दिन एक जीवन बदल सकता है और एक जीवन पूरी दुनिया को बदल सकता है। कितनी बहुत अच्छी बात कही गई है। यानी कि आपका एक पल क्या? एक दिन को बदल सकता है और एक दिन आपका जीवन बदल सकता है। एक दिन, समझ रहे हो? और एक जीवन पूरी दुनिया को बदल सकती है। यानी कि आपके अंदर कभी अच्छा चीज़ सोचा आपने या कहीं से आपने उस चीज़ को फॉलो किया, आपका जीवन बदल सकता है, आपका दिन बदल सकता है, आप एक अच्छे व्यवहार में आ सकते हैं, किसी का रिस्पेक्ट कर सकता है आपको। ठीक है, आप केवल वही चीज़ खोते हैं जिससे आप बंधे होते हैं। बहुत अच्छी बात कहा गया है। यानी कि आप बोलते हो ना यार मेरा तो ऐसे हो गया वैसे हो गया, हम कितना बोझ, तो तुम्हारा गया भी तो क्या? एक चीज़ सोचते हो कभी गाइज, क्या आपने पृथ्वी पर आया था ना, तो क्या लेकर आया था? खाली हाथ आए थे और एक दिन खाली हाथ चल जाएगा। इतना क्यों लोग बटोरने में लगे हुए हैं कि यार मेरा पैसा ये वो ज़िंदगी। देखो, संतुष्ट जिस दिन अपने अंदर से रख लिए ना, संतुष्टि, जिस इंसान को संतुष्टि होती है ना, जिसे बोलते हैं सेटिस्फाइड एंड संतोष, तो वह बहुत ही आगे जाएगा। आपके अंदर बस संतोष होना चाहिए, कोई नहीं टेंशन है कि यार उसके पास इतना है। जलन है ना, जलन इंसान को बहुत नीचे गिराता है। इसलिए कभी भी जलन नहीं करो। हम जितना में उतना ही खुश है। खुद सोचो यार, किसी के पास पैर तक नहीं है वो कैसे चलता है, किसी के पास हाथ तक नहीं है वो कैसे पढ़ाई करता है, किसी के पास आँख नहीं है तो कैसे ज़िंदगी गुजारता है, किसी के पास पैर चलने के लिए नहीं वो कैसे अपना ज़िंदगी गुजार रहा है। कभी सोचा है ऐसा? आपके पास सही है, सलामत हो, बहुत अच्छे हो, आपके पास दिमाग है, आप खा रहे हो, पी रहे हो, अच्छे से रह रहे हो। किसी के पास तो वो भी नहीं है, कोई बाहर सो रहा है, ठंडा के दिनों में दम कैसना जगह पे कुहासा गिरा वहाँ सोता है। आप ऐसा नहीं हो ना, तो क्यों ज़िंदगी कोसते हो यार? तुम्हारा कितना अच्छा लाइफ है। पता है तुम्हारा जो ज़िंदगी है ना वो किसी का सपना है, ये चीज़ सोच लो। तुम मिडिल क्लास से हो ना, तो तुमसे बहुत नीचे लोग रहते हैं, उन लोग का जीवन क्या है? तो ये चीज़ को सोचना है, तब आप आगे बढ़ोगे अपना परिवार के बारे में। और देखो गाइस, आप जिस दिन ईमानदारी से कोई भी काम करोगे ना, वो आपके लिए हमेशा अच्छा होगा। भगवान भी साथ देंगे। ये नहीं है कि यार पढ़ रहे हैं नौकरी नहीं लगी, ये कोई बड़ी बात नहीं हो। आपका पढ़ाई जो है ना बहुत आगे तक काम जाएगा। आजकल इंटरनेट का इतना साधन, आप पैसा कमा सकते हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे यूट्यूब हो, बस यूज़ करने वाला का तरीका होना चाहिए। आप मोबाइल के थ्रू, पता है एक चीज़ है कि मोबाइल पे आपको बहुत ख़राब वीडियो भी मिल सकती है, जिसे एडल्ट वीडियो बोलते हैं, और आपके ऊपर डिपेंड करता है कि मोबाइल में क्या सर्च करना है। एक अच्छा सा ज्ञान को सर्च करें जिसकी हमको बुद्धि हो, या एक वैसा हम सर्च करें जिससे कि मेरा जीवन ही नष्ट हो जाए, तो ये डिपेंड करता है आप पे। तो वही कहा गया है गाइज, ऐसा अपना राह चुनो ना कि आप एक अच्छे ईमानदार और अच्छे इंसान बने। तो चलिए अब कुछ आगे और बोलते हैं। हम अपने विचारों को आकार लेते हैं, जैसा हम सोचते हैं वैसे हो जाते हैं, ये भगवान बुद्ध का कहना है। यानी कि आप जैसा सोचोगे वैसा बनोगे। आप अच्छा सोचोगे तो अच्छा बनोगे, और बुरा सोचोगे तो बुरा बनोगे। किसी का बुरा करोगे तो तुम्हारे साथ भी बुरा होगा। स्वास्थ्य सबसे बड़ा उपहार है, संतोष सबसे बड़ा धन है, वफादारी सबसे अच्छा संबंध है। मैंने बताया था संतोष के बारे में। देखो, आपका सबसे बड़ा बेस्ट गिफ्ट है ना आपका हेल्थ। आपका हेल्थ रहेगा ना गाइस तो बहुत कुछ हो सकता है। अब मान चलो तुम्हारे पास लाखों पैसा है, पर बॉडी में इतना ताकत नहीं कुछ पैसे को उठा ले,
तो उस पैसा क्या काम, इसलिए आप हेल्थ अच्छा रखो। जवानी में लोग इतना खो जाते हैं ना कि उसको नहीं देखते हैं, इसलिए स्वास्थ्य सबसे बड़ा धन है, उसको ध्यान दो। संतोष सबसे बड़ा धन है, यानी कि बताया था जिस दिन आपके अंदर सेटिस्फाइड आ गया, बहुत ही आप बहुत कुछ कर सकते हो, तो वो क्या हो गया सबसे बड़ा, उसको हम लोग धन कहा गया है। और स्वास्थ्य को सबसे बड़ा उपहार कहा गया है। और वफादारी, जो आप किसी इंसान के साथ विश्वास बनाए रखते हो, उसको हम क्या बोलते हैं, सच्चा संबंध, यानी कि बहुत ही बेस्ट रिलेशनशिप। जीवन में हजारों लड़ाइयाँ जीतने से अच्छा है कि तुम स्वयं विजय प्राप्त कर लो, फिर जीत हमेशा तुम्हारी होगी, हम तुमसे कोई छीन नहीं सकता है। मान के चलो आप हमेशा से, तो यार मैं ही जीतूंगा, वहाँ भी जीतेंगे, यहाँ भी जीतेंगे, यहाँ भी वहाँ भी, हर जगह हम ही जीतेंगे। उससे अच्छा है कि आप तुम स्वयं पर विजय प्राप्त कर लो। जिस दिन अपने अंदर ला दिए ना इस चीज़ को, जीत आपकी हमेशा हो गई, क्योंकि तुम और कोई छीन नहीं सकता है, क्योंकि तुम उसने खुद अपने पर विजय प्राप्त कर लिया है। अब मान के चलो कोई इंसान बहुत ही बोलता है, बहुत ज़्यादा बोलता है, ठीक है, तो जिस दिन अपने आप पर कंट्रोल करने लगेगा ना, तो समझो कि खुद पर ही हो गया। ठीक है गाइज, अब चलिए अगले लाइन पे। जो व्यक्ति थोड़े ही खुश रहता है, सबसे अधिक खुशी इसी के पास है। वाह, क्या अच्छा गॉड ने इतना अच्छी बात कही है। यानी कि जो व्यक्ति थोड़ा खुश है, सबसे अधिक खुशी इसी के पास होती है। यानी कि जो है ना हल्का सा में खुश है ना, एग्जाम्पल में गरीब देखते हो आज कमाता है अच्छे से, एकदम खाता है सोता है एकदम, तो उसको इतना नहीं सोता है यार हमको पास ऐसे रहता वैसे माहौल रहता हम भी कितना खुश है, नहीं, वो जितना उसके पास होता है ही में खुश है। और जिस दिन ये चीज़ आपके अंदर आ गई, तो समझो कि आप सबसे बड़ी खुशी आपके पास है। बुराइयों को दूर करने के लिए अच्छाई का विकास कीजिए और अपने मन को अच्छे विचार से भर लीजिए। कितनी अच्छी बात कही गई। आपके अंदर यदि बहुत ही बुरा इंसान आप हो ना, और यदि आपको अच्छा अंदर से बनना है, तो क्या करना होगा, बुराइयों से दूर रहने के लिए क्या करना होगा, इतना ज़्यादा अपने अंदर पॉजिटिव वे भरो, अच्छी अच्छी बातें सीखो, अच्छी अच्छी बातें देखो, तो तुम्हारा क्या होना, ऑटोमेटिक जो होता है ना नेगेटिव थॉट्स, वो आपको पॉजिटिव में आ जाएगा, आप एक अच्छे इंसान बन जाओगे, अच्छी दुनियादारी को समझ लोगे। ठीक है, अब नेक्स्ट आते हैं। हम तभी असफल होते हैं तब असत्य का सहारा लेते हैं। यानी कि बोला जा रहा है ना, हम तभी असफल होते हैं, यानी कि हम कब सफल नहीं होंगे, जब असत्य का। से बहुत ही अच्छी बात कही यहाँ पे। आप अभी लाइफ में सोचो, कभी भी कष्ट में हो ना, तो इसका रीज़न है आपने कभी न किसी के साथ बुरा किया होगा, असत्य का सहारा लिया होगा, तब आज आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम में है। मान के चलो दुख भी है ना, तो एक दिन आपका सुख आएगा। वो नियम होता है, आज दुख है कल सुख है। जिस प्रकार दिन है तो रात होता है, इसको कोई नहीं चेंज कर सकता। उसी प्रकार जीवन का वास्तविक मैं आपको एक मूल मंत्र बता रहा हूँ। आपको दुख आएगा ही आएगा, दुख आएगा ही आएगा, आप उसको कुछ नहीं कर सकते हो। ठीक है, क्योंकि बता रहा हूँ, आप सोचो ना कि आप ही को बता रहे हैं, दिन रात को सुख में रखेंगे, दिन रात बस खाना आ रहा है, सो रहे हो, फिर आपका ज़िंदगी भी बहुत ख़राब लगा यार कि हम कैसा ज़िंदगी है। मतलब जो इंसान मेहनत, तो वही बात है, जो मेहनत करेगा उसे बहुत चीज़ प्राप्त होगा, सफल पाएगा अपना इंसान। मतलब कि बहुत ही अच्छी बात है कि वो आगे जाएगा, नहीं करेगा तो यहीं पर रहेगा। और गाइज, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ठीक है, बस यही बोलूँगा। एंड नेक्स्ट आते हैं गाइज, लिखा है, हमेशा याद रखें कि बुरा कार्य करना मन में बोझ रखने के समान है। यानी कि आप बुरा कोई भी कार्य करते हो ना किसी के प्रति, तो क्या हो गया, एक अंदर आपके बोझ हो गया। ठीक है, तो बोझ को वैसा नहीं बनाना है, मतलब बोझ नहीं रखना है, तो आप एक अच्छा इंसान बनना होगा, बहुत अच्छी अच्छी बातें करनी होगी। चलिए अब हम लोग आते हैं, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है महात्मा आपको विवेकानंद के बारे में, इनके बारे में कुछ जानते हैं। लिखा है, अज्ञानी होना गलत नहीं है, अज्ञानी बने रहना गलत है। यानी कि आपको पता है फिर भी आप क्यों नहीं किसी को बताते हो, तो वह अज्ञानी हो गया ना, अज्ञानी बने रहना गलत बात है। स्वामी इनके दयानंद सरस्वती के बारे में बहुत अच्छी बात है। लिखा है ना, आधुनिक भारत के महान चिंतक तथा आर्य समाज के संस्थापक थे। उन्होंने वेद का अनुवाद किया, इसलिए इन्होंने ऋषि कहा जाता है। जो व्यक्ति सबसे कम ग्रहण करता है उसे सबसे अधिक योगदान देता है, वही परिपक्व है, क्योंकि देने में ही आत्म विकास निहित है। सेवा का उच्चतम रूप उसकी मदद करना है जो बदले में धन्यवाद देने में असमर्थ है। दुनिया को अपना श्रेष्ठ दे, आपके पास भी सर्वश्रेष्ठ नहीं लौट कर आएगा। अज्ञानी होना गलत नहीं है, अज्ञानी बने रहना गलत है। मनुष्य को दिया गया सबसे बड़ा संगीतवाद उसकी आवाज़ है। लालच का वह अवगुण है जो प्रत्येक दिन बढ़ता है जब तक इंसान का पतन नहीं हो जाता। अहंकार वह स्थिति है जिसमें इंसान अपने मूल कर्तव्य को भूल विनाश को ओर बढ़ता है। यानी कि अहंकार क्या है, अहंकार वह स्थिति है जिसमें इंसान अपने मूल कर्तव्य को भूलकर सब विनाश की ओर जाता है। कार्य को करने से पहले सोचना अक्लमंदी है,
करते हुए सोचना, सावधानी करने के बाद सोचना मुड़ता है। यानी कोई भी कार्य करो ना तो पहले सोचो, नहीं तो आपके उसका जो परिणाम होगा ना बुरा भी हो सकता है बहुत। इसलिए कोई भी कार्य को सोचना नहीं तो आपको क्या बाद में पछताओगे, मैंने क्या कर दिया। बहुत लोगों ने ऐसा किया होगा, बहुत तरह का अपना दिन देखा, तो इसलिए अपने अंदर इस चीज़ को देखना है और आगे बढ़ना है। तो गाइज बहुत देर हो गई, काफ़ी लॉन्ग वीडियो बन गई। अब चलिए मैं इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करता हूँ। और गाइज आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो फिर लाइक करना और सब्सक्राइब कर दो, जिससे कि मैं आपके लिए हमेशा एक अच्छे विचार को लेकर आऊँ, आपके अंदर नया बदलाव हो और एक जीवन इंसान सही बने। और बस भगवान की पूजा करें और अपना इस तरह ज़िंदगी एक सच्चाई अच्छी राह पर जिए। जिस दिन आप ईमानदारी की एक रोटी खाओगे ना और 10 बेईमानी की खाओ, ठीक है। ईमानदारी का एक रोटी है ना, वो बेईमानी को भी दबा देगा। और बेईमानी का खाओगे ना तो कभी तुम नहीं आगे बढ़ पाओगे, हमेशा दुखी रहोगे। ईमानदारी का हल्का सा ही खाओ पर ईमानदारी से रहो गाइज, क्योंकि सब आया है फिर एक दिन चला जाएगा। आज आपका पास है ना, वो कल किसी और के पास होगा। और हम लोगों ने, हमारे पूर्वज बहुत ही गए, कितने लोग आए कितने लोग गए, सभी लोग का घमंड था। आज देख लो, बिलीव नहीं है तो जाके देखो शमशान घाट में क्या बना हुआ है तो केवल धूल। वही बात है, हम लोग का भी एक दिन शरीर क्या हो जाएगा, धूल बन जाएगा। आज न जिंदा हो, एक दिन सबको जाना है। इसलिए ऊपर भगवान के पास भी जाना है ना, तो हम लोग क्या करना होगा, हम लोग को मतलब कि अंदर से ऐसा गुण, ऐसा विचार, ऐसा कर्म रखना है कि आपके ऊपर जाने पर आपकी कर्म की लोग गाथा करें, आपके नीचे कर्म लोग जाने पर आपके कर्म की बात करें। आप एक अच्छा इंसान बनो, क्योंकि ऊपर जाओगे ना आपका कर्म जाएगा, ठीक है। केवल कर्म जाता है ऊपर हमारा, एक चीज़ से ज़्यादा। ओ गाइज, तो चलिए हम वीडियो को अब एंड करते हैं। और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो अब बोलेंगे नहीं गाइज। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। आपके अंदर बस बदलाव हम यही चाहते हैं और कुछ नहीं। धन्यवाद।